Right. Till now we have discussed about the channels of distribution. We were having direct channel, whereby we were calling it zero level channel, whereby there was no intermediary at all. And then we started indirect channels. Indirect channels were further of three types, right? So this is number one. That is one level channel, whereby we have just one retailer. Then we were having two level channel, where we were having wholesaler and retailer, and then we were having three level channel, which we were calling manufacturer, agent, wholesaler and retailer, right? Now the next topic says that what we have to do, factors determining choice of channels. What it means आप one level channel रखेंगे, zero level रखेंगे, two level या three level रखेंगे, means among these three or four we have to decide which channel we will choose appropriately. So that is the factors, and that is a list of the factors which help us to determine the choice of the channel. So that point C he has bifurcated in three or four points, product related factors. That day also we have discussed, I think, this. If the product is of perishable nature, then direct channel is an appropriate channel. Like I used to buy eggs, fish, क्या बोलते हैं, मीट और एग या वेजिटेबल या फ्रूट, हम लोग सीधा इतनी लंबी चेन अफोर्ड नहीं करते, हम सीधा रिटेलर से खरीदते हैं. सो दैट इज व्हाट वी कॉल वन लेवल चैनल. बीच में कोई इतने ज्यादा इंटरमीडियरीज नहीं होते, लिखा है ना. एंड इफ द इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट इज देयर, अगेन द प्रोडक्ट इज ऑफ हाई कॉस्ट, सो इंटरमीडियरीज की कमीशन हम उस प्राइस में एड करना अफोर्ड नहीं करते. अगर प्रोडक्ट इंडस्ट्रियल नेचर का है, टेक्निकल नेचर का है, तो भी डायरेक्ट चैनल ही हम क्या करते हैं, रेफर करते हैं. कंज्यूमर प्रोडक्ट्स ऑन द अदर हैंड आर यूजुअली स्टैंडर्डाइज्ड, लेस एक्सपेंसिव, लेस बल्की. इसके लिए आप टू और थ्री लेवल चैनल क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये सीधा कस्टमर तक पहुंचाने, कंपनी से कस्टमर तक पहुंचाने हमारे लिए मुश्किल होता है. फॉर दैट द कंपनी मे रिक्वायर डीलर, होलसेलर और यू कैन से रिटेलर. सो देयर कैन बी वन लेवल, देयर कैन बी टू और थ्री लेवल चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. Then we have company. Yes, this point also you have to keep in your mind, students. If the unit value of the product is low, as in case of most of the convenience product, these lines you can pick to frame the MCQs. Lone channels are preferred because already saman sasta hai. While in case of high value products, shorter channels may be used. Similarly, in case of complex products requiring technical details, as in case of most of the industrial or engineering products, short channels are preferred. This already we have discussed, right? Then we have company characteristics. Means company अपना control lose करना चाहती है, तो वो wholesaler, retailer और dealer तीनों point करेगी. अगर company अपनी sale के ऊपर, अपनी revenue के ऊपर direct अपना control रखना चाहती है, तो company zero level में ही जाएगी. Company इतने ज़्यादा intermediary से point नहीं करेगी. So these characteristics we will be referring with now. I am explaining it again, but factors affecting the choice of channels of distribution means मेरे को कौन कौन सी बातें माइंड में रखनी होगी कि मैं डायरेक्ट चैनल अडॉप्ट करूँ कि इनडायरेक्ट चैनल अडॉप्ट करूँ, राइट. सो द इम्पॉर्टेंट कंपनी कैरेक्टरिस्टिक्स अफेक्टिंग द चॉइस ऑफ चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इंक्लूड फाइनेंशियल्स. येस, वेरी गुड पॉइंट ही हैज मेंशनड ओवर हियर. फाइनेंशियल स्ट्रेंथ ऑफ द कंपनी, हाउ इट इफेक्ट्स डिग्री ऑफ कंट्रोल. मैंने बोल ही दिया, फाइनेंशियल स्ट्रेंथ मीन्स if you are financially strong, then you can afford to give commission to your intermediaries. If you are financially weak, to aap direct saman bechenge, right. If it wants to hold on, jo control aap apne channel members ke upar rakhna chahte ho, direct selling involves lots of funds. Maine abhi bol diya, agar okay isne reverse bola, agar aap zero level channel rakhte ho to aapko apna showroom kholna padega, aapko apne sales personnel appoint karne padenge, itna zyada kharcha aap afford nahi karte ho, to us case mein aap indirect channels aur aapko fixed asset khareedne padenge, theek hai, apna ek showroom banana padega kyunki aapne ek apna factory outlet kholna hai. But indirect selling through intermediary does not involve deployment of huge funds on these aspects. So if the firm has plenty of funds, it may go for direct distribution. If spare funds are not available, it may go for what? Indirect channel. Reverse है, ठीक है. अगर कंपनी के पास फंड है तो कंपनी डायरेक्ट चैनल फॉलो कर सकती है, क्योंकि कंपनी अपने शोरूम के ऊपर खर्चा करना अफोर्ड करती है, कंपनी अपने सेल्स पर्सन अपॉइंट कर सकती है, उन्हें कमीशन दे सकती है. लेकिन अगर कंपनी के पास स्पेयर फंड्स नहीं है,
तो कंपनी उस केस में इनडायरेक्ट चैनल्स को क्या करेगी, अडॉप्ट करेगी. सो दिस थिंग यू हैव टू कीप इन योर माइंड स्टूडेंट्स. सिमिलरली इफ द मैनेजमेंट Similarly, if the management want to have greater control over the channel, the shorter channel, क्योंकि एक अगर intermediary बीच में होगा तो उसके ऊपर आपका hold रहेगा, जैसा आप उसे बोलोगे वो वैसा ही करेगा. जितना ज्यादा आप expand कर देंगे इस channels के level को, तो आपके लिए उनके ऊपर control और hold रखना मुश्किल हो जाएगा. So if you want to lose the control, you can have the longest channels. If you want to have a tight control, you have to determine your channels as short as possible. Then competitive factor. आप देखेंगे आपके competitors कैसे channel adopt करते हैं, right? So you have to see what you have to do. The choice of channel is also affected by the channel selected by competitor. आपके competitor आप जैसा product बना रहे हैं तो वो कौन से channel follow कर रहे हैं. For example, you are manufacturing some medicated soap. तो आपके कॉम्पिटिटर भी मार्केट में है, वो अपना सामान कैसे, मतलब वो अपना सोप वो कैसे मार्केट में लॉन्च कर किया है उन्होंने. सो सेम क्राइटेरिया यू मे फॉलो. एंड समटाइम्स इट इज नॉट असेंशियल दैट व्हाटएवर योर कॉम्पिटिटर आर डूइंग यू विल बी डूइंग सेम. इवन यू कैन गो विद द रिवर्स ऑल्सो, राइट? सो चॉइस ऑफ चैनल इज ऑल्सो इफेक्टेड बाय द चैनल सेलेक्टेड बाय द कॉम्पिटिटर इन द सेम इंडस्ट्री. इफ कॉम्पिटिटर्स हैव सेलेक्टेड अ पर्टिकुलर चैनल से, केमिस्ट शॉप मैंने भी बोला ना, फॉर एग्जाम्पल सोप के लिए है, हेयर ऑयल के लिए है, द अदर फर्म में ऑल्सो लाइक टू सेलेक्ट द सिमिलर चैनल, बट इन सम केसेस प्रोड्यूसर मे वॉन्ट टू अवॉइड द चैनल्स यूज बाय द कॉम्पिटिटर. आप कॉम्पिटिटर से अलग भी जा सकते हैं. सो दिस यू हैव टू. द चेंजिंग ग्लोबल मार्केटिंग एनवायरमेंट हैज लेड टू द अडॉप्शन ऑफ न्यूअर चैनल. सो दिस न्यूअर चैनल ऑल्सो वी विल रीच इन अ बॉक्स ही माइट हैव गिवन. ही सेड मैंने बॉक्स में दिए हुए हैं. यस, नथिंग बीट्स वर्ड ऑफ माउथ इन इंडिया. वर्ड ऑफ माउथ मतलब एडवर्टाइजमेंट, जो आपने मुंह से बोल के कह दिया, मतलब लोग उस पे ही यकीन करते हैं. दिस यू विल रीड, आई विल आल्सो रीड एंड आई विल डिस्कस इट टुमारो विद यू, राइट? किसमें बोला क्या है, एडवर्टाइजमेंट के बारे में बोला, बट दैट टॉपिक वी विल फॉलो लेटर. हाँ, ये टेबल उसने बोला, इंडिया टू हैव वेरियंट्स ऑफ डॉलर. डॉलर ये ना, डॉलर का साइन है स्टोर. इट्स द चीप एंड चेयरफुल कॉन्सेप्ट दैट हैज वर्क ऑल ओवर द वर्ल्ड. नाउ इट्स कमिंग टू योर फ्रेंडली नेबरहुड मॉल, but retail marketers are offering it with a week or two. Though the concept relatively new to the Indian market, retailers are trying to aggressively foray regions low cost daily use. वो हमारे मॉल वगैरह का ही है, ठीक है? तो ये भी देखेंगे. You will also read it as your homework and I will read and after that we will discuss it. What has been mentioned in this box, because from box he can pick the lines and he can frame the question. Right, so two boxes are our homework, means your and me, my homework. We will read these paragraphs and then we will discuss. So this has been taken as from an Economic Times newspaper hai hamara, usme se liya gaya hai ye article. We will read it and then we will discuss, right? So company characteristics done. Sometimes competitor ke according hum jaate hain aur kabhi hum competitor ke reverse bhi ja sakte hain. Then market factors, market mein demand aur supply kaisi hai us cheez ki, that we will also consider. So what he has given here, important factor affecting the choice of channel includes the size of the market. If your number of buyers are very less, so direct channel, as is happening in industrial products. Agar number of buyers scattered hai large, theek hai, aapka market share bhi zyada hai, to aapko longest channel kya karne padenge, adopt karne padenge. Concentration of buyers kahan pe hai, pure India mein phaile hue hai, pure world mein phaile hue hai, how you have to reach to your buyers. This also you will be keeping into consideration, right? उसने बोल ही दिया, in case the number of buyers are small, इसे underline करो. Like for, मैंने बोल ही दिया, for most industrial products, shorter channels are used. मतलब direct relation है. If the number of buyers are less, तो आपका जो intermediaries का number है, वो भी less होगा, means वो short होगा. But if the number of buyers is large, as in case of most of the convenience products, like soft drink, तो हमारे longer channel होते हैं, क्योंकि wholesaler भी रहते हैं, retailer भी रहते हैं, stockist भी होते हैं. सॉफ्ट ड्रिंक्स के केस में, टूथपेस्ट के केस में, सोप्स के केस में, डिटर्जेंट पाउडर्स के केस में, हमारे तीनों लेवल वाले चैनल होते हैं. इफ द बायर्स आर कंसंट्रेटेड इन अ स्मॉल प्लेस, मतलब एक ही एरिया में उस चीज के बायर्स हैं, ठीक है, और वो भी फ्यू इन नंबर, तो उस केस में भी शॉर्टेस्ट पॉसिबल चैनल वी विल बी अडॉप्टिंग. बट इफ द बायर्स आर स्कैटर्ड थ्रू आउट आर नेशन एंड देन लॉन्गर चैनल्स मे बी यूज्ड. बट इफ द साइज ऑफ द ऑर्डर इज स्मॉल, एज इन केस ऑफ मोस्ट ऑफ द कंज्यूमर प्रोडक्ट्स,
large intermediaries of may be used. What it means, if the size of order is small, मतलब एक एक दो दो पीस ही लोग खरीदते हैं तो उस केस में भी लॉन्गेस्ट पॉसिबल. ये लाइनें सारी आपको लर्न करनी है. यू हैव टू एस्टैब्लिश द रिलेशन. देन एनवायरमेंटल फैक्टर्स, आपकी सराउंडिंग्स में क्या हो रहा है. अदर इंपॉर्टेंट फैक्टर्स इफेक्टिंग द चॉइस ऑफ चैनल्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इंक्लूड्स इकोनॉमिक कंडीशन मार्केट में कैसी हैं. गवर्नमेंट ने कोई लीगल कंस्ट्रेंट्स तो नहीं रखे. जैसे मार्केट में अगर डिप्रेशन चल रहा है तो शॉर्टेस्ट पॉसिबल चैनल ही अडॉप्ट करिए, क्योंकि मार्केट में इतनी डिमांड तो है नहीं, तो हम अपने सेल्स पर्सन की कमीशन कहाँ से निकालेंगे. तो बेटर है शॉर्टेस्ट पॉसिबल ही आप डायरेक्टली सामान को बेचो. ठीक है, सो दिस इज द फैक्टर. ओनली वन इकोनॉमिक फैक्टर ही हैज मेंशन इन एनवायरमेंटल फैक्टर्स. नाउ अगेन ही मेड द सेम टॉपिक, दैट इज फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन. मीनिंग हम लोग इसका कर चुके हैं. इट इज अ प्रोसेस विद द विच ऑफ विद द हेल्प ऑफ विच we try our best to transfer the ownership from seller to buyer. So it comprises so many activities which are being engaged in, which are basically your auxiliaries to trade, which help us to transfer the goods from producer to consumer, right? So hereby he is talking about components of physical distribution. Means iska part kya kya hai, main components, order processing. Sabse pehle consumer ki taraf se hame order aayega. जैसे ही वो ऑर्डर प्लेस करेगा हम उसकी प्रोसेसिंग, मतलब हम मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करेंगे. जैसे सामान बन के तैयार हो जाएगा हम उसे ट्रांसपोर्टेशन की हेल्प से भेज देंगे. जो सामान नहीं बिकेगा वो वेयर हाउसिंग में हम संभाल के रखेंगे, मीन्स गोडाउन में हम संभाल के रखेंगे. सो दीज आर द कॉम्पोनेंट्स एंड लास्ट आई थिंक स्टॉक वैल्यूएशन होगा. ठीक है, तो ऑर्डर प्रोसेसिंग से हम स्टार्ट करते हैं. हाउ इट इज अ कॉम्पोनेंट ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन इन अ टिपिकल बायर सेलर रिलेशनशिप. पहला स्टेप हमेशा होता ही क्या है, ऑर्डर प्लेसमेंट. पहले बायर की तरफ से हमें ऑर्डर आएगा. आप ऑनलाइन भी सामान खरीदते हो तो बोलते हैं ना, योर ऑर्डर गेट्स प्रोसेस्ड, योर ऑर्डर इज प्लेस्ड सक्सेसफुली. तो पहला स्टेप ही क्या है, ऑर्डर प्लेस करना. उसके बाद दे विल बी गैदरिंग द थिंग्स फ्रॉम हेयर एंड देयर. ऑनलाइन ट्रेड में भी ऐसा होता है. फिर आपको इंटीमेट करते हैं कि आपका सामान डिस्पैच हो गया है, इस दिन आपको उसकी डिलीवरी मिल जाएगी एटसेट्रा एटसेट्रा. तो सबसे पहला स्टेप ही क्या होता है, कंज्यूमर की तरफ से ऑर्डर का आना. तो प्रोडक्ट फ्लो फ्रॉम मैन्युफैक्चरर्स टू कंज्यूमर वाया चैनल मेंबर्स, वो वन लेवल हो सकता है, जीरो लेवल हो सकता है, एटसेट्रा एटसेट्रा. फ्रॉम कस्टमर टू मैन्युफैक्चरर्स रिवर्स भी होता है. प्रोडक्ट फ्लो फ्रॉम मैन्युफैक्चरर टू कस्टमर वाया चैनल मेंबर्स, व्हाइल ऑर्डर्स कहां से आता है, कस्टमर से आता है टू मैन्युफैक्चरर, राइट. अ गुड फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम शुड प्रोवाइड फॉर एन एक्यूरेट एंड स्पीडी प्रोसेसिंग ऑफ ऑर्डर्स इन द एब्सेंस ऑफ विच गुड वुड रीच द कस्टमर लेट. और लेट कुछ कस्टमर कोई भी बर्दाश्त नहीं करता, दे विल नॉट बेयर. तो पहले ऑर्डर की प्रोसेसिंग टाइम पे होनी चाहिए. जितना आपने बोलते हैं ना, डिलीवरी इज पॉसिबल विद इन 7 days, विद इन 5 days, ठीक, फास्टेस्ट डिलीवरी जब हम ऑनलाइन ऑर्डर भी प्लेस करते हैं तो जितना आपने प्रॉमिस किया है उतने दिनों में, और कई बार उससे पहले भी सामान डिस्पैच हो जाता है. सो ऑर्डर प्रोसेसिंग में डिले नहीं होना चाहिए. दिस इज ही मेंट फॉर. देन ट्रांसपोर्टेशन, अब सामान बन के तैयार हो गया है, ऑर्डर की प्रोसेसिंग हो गई है, खुद ब खुद तो चल के सामान नहीं जाएगा. सो ट्रांसपोर्टेशन इज वन ऑफ माय मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑक्सिलरी टू ट्रेड. यू हैव टू डिसाइड, अगर बहुत जल्दी सामान पहुंचाना है तो बाय एयर जाएगा, अदरवाइज बाय रोड या बाय रेलवे जाता है. गुड्स ट्रेन होती है ना, तो गुड्स ट्रेन के थ्रू कुरियर के साथ एंगेजमेंट होगी हमारी, इसकी सेलर की कुरियर सर्विस के साथ, एंड द थिंग्स आर टू बी डिस्पैच एट कंज्यूमर्स प्लेस. ट्रांसपोर्टेशन इज अ मीन ऑफ कैरिंग द गुड्स और इवन रॉ मटेरियल भी from the point of production to the point of sale. It is one of the major element in physical distribution of goods. It is important, unless the goods are physically made available, the sale can't be completed. Saman banke tayar ho gaya, sale thodi na hua. So sale complete hogi, revenue aayega, tabhi concern ko profit hoga. So in order to ensure a complete sale agreement, we need to transport the goods from producer center or from production center to consumption center. So this thing you have to keep in your mind. Warehousing. जरूरी नहीं है जितना सामान आपने प्रोड्यूस किया है उतना ही बिक जाए. और कई बार आप एडवांस में प्रोडक्शन करके रखते हैं. आजकल वैसे सारा कुछ कस्टमाइज है, ठीक है, हम कस्टमर के ऑर्डर के अकॉर्डिंग ही सामान की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं. बट इन केस योर डिमांड ऑफ द प्रोडक्ट इज लेस एंड यू प्रोड्यूस मोर, सो लेफ्ट ओवर मटीरियल और द क्लोजिंग स्टॉक्स इन अकाउंटिंग सेंस यू हैव टू स्टोर. सो दिस होल प्रोसेस ऑफ स्टोरिंग द अनसोल्ड मटीरियल सेफली एंड प्रिजर्विंग इट, ताकि वो सामान खराब ना हो, इन योर गोडाउन्स, इन योर स्टोर रूम्स, दिस होल प्रोसेस वी कॉल वेयर हाउसिंग. लिखा है ना उसने, वेयर हाउसिंग रेफर्स टू द एक्ट ऑफ स्टोरिंग एंड असॉर्टिंग. असॉर्टिंग मीन सिमिलर कैटेगरी
कि थिंग्स को एक अलग पैक में रखना. द बेसिक पर्पस ऑफ वेयर हाउसिंग एक्टिविटीज इज टू अरेंज द प्लेसमेंट ऑफ गुड्स, सामान को अच्छी तरह से डिस्प्ले करना एंड प्रोवाइड द फैसिलिटीज टू स्टोर देम. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टोर, ताकि उनकी बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हम प्रिजर्व करें, सामान खराब ना हो. The need of warehousing क्यों arise होती है, because there is always a difference between the time the product is produced and the time it is required for consumption. Like summer season में भी woolen clothes बन रहे हैं, ठीक है, लेकिन requirement और demand कब होगी उसकी, winter season में. तो जब तक demand नहीं आती, सामान तो आज भी बन रहा है, summer में भी woolen clothes बन रहे हैं, तो they will be keeping it in storage. So this whole process comes into existence because there is always a time lag between the production of the goods. ठीक है, consumer items में ऐसा नहीं होता, ये सामान बना और ये बिक गया. It will be happening with comforts and convenience goods. ठीक है, सामान बन के तैयार हो गया लेकिन अभी मार्केट में उसकी डिमांड नहीं है. दिवाली से दो तीन पहले महीने पहले पैकिंग स्टार्ट हो जाती है लेकिन अभी डिमांड नहीं है. बट दे हैव टू पैक इन एडवांस, दे हैव टू मैन्युफैक्चर इन एडवांस एंड फॉर दैट दे नीड टू स्टोर एज वेल. सो दिस इज व्हाट वी कॉल वेयर हाउसिंग. Generally, the large number of warehouses the firm has, lesser would be the time taken in serving the customer. आप कहते हैं जितनी आपके पास गोडाउन होंगे ज्यादा, उतना आप सामान स्टोर करके रखेंगे. आप कभी भी कस्टमर को ना नहीं करेंगे, आप अपने कस्टमर्स को अच्छी और सेटिस्फेक्ट्री सर्विस दे सकते हैं. हर जगह आपका गोडाउन होगा. Thus the firm has to strike a balance between the cost of warehousing and level of the customer service. आप इतने सारे वेयरहाउस हायर करना या अपने वेयरहाउस बनाना इज अ कॉस्टली अफेयर. If you can afford to have your own warehouses, you need not to pay rent. लेकिन अगर आपके लिए ये खर्चा अफोर्ड करना पॉसिबल नहीं है तो आप रेंट पे लेंगे. तो रेंट इतना ज्यादा पे करना भी आप अफोर्ड नहीं करेंगे, तो फिर जितनी जरूरत है उतना ही सामान बनाइए ताकि हम अपने स्पेस को ऑप्टिमली यूटिलाइज कर सकें. जैसे फॉर प्रोडक्ट्स रिक्वायरिंग लॉन्ग टर्म स्टोरेज, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट बोलते हैं ना, कोल्ड स्टोरेज में हमें स्टोर करके रखना है. तो ये फार्मर्स लोग अपने कोल्ड स्टोरेज बनाना बेयर ही नहीं कर सकते, सो दे हैव टू हायर. ठीक है, उसके लिए इन्हें रेंट पे करना होता है. प्रोडक्शन साइट्स के पास ही होते हैं ये, ताकि इनकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी बचे. तो जो नियरेस्ट कोल्ड स्टोरेज स्टोर होगा वो वहां पे अपना सामान स्टोर करके रखेंगे. ठीक है, दिस मिनिमाइजेस द चार्जेस ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. ऑन द अदर हैंड, प्रोडक्ट्स विच आर बल्की एंड हार्ड टू शिप एज वेल एज पैरिशेबल प्रोडक्ट्स आर केप्ट एट डिफरेंट लोकेशंस नियर द मार्केट. जो रास्ते में खराब हो सकती हैं, इतनी दूर से लेके जाएंगे तो वो मार्केट के पास ही स्टोर करके रखी जाती हैं, ताकि जैसे उनका डिमांड आए हम उन्हें बेच दें, हम उन्हें सप्लाई कर दें. अगला मैंने बोला था इन्वेंट्री कंट्रोल, ही इज वैल्यूएशन, ही इज कॉलिंग इट इन्वेंट्री कंट्रोल. स्टूडेंट्स लेट मी टेल यू दैट वॉट इज द मीनिंग ऑफ इन्वेंट्री हेयर. इन्वेंट्री मीन्स हेयर स्टॉक. एंड वॉट इज द मीनिंग ऑफ कंट्रोल हेयर. इन्वेंट्री कंट्रोल क्या है? Inventory control. You have to decide the levels. To decide the levels of stock. Minimum stock mein kitna rakhun? This is levels of stock. Means minimum mere paas stock kitna ho? Minimum. लेवल क्या हो, मैक्सिमम मतलब इससे ज्यादा मेरे को नहीं रखना, और ऑप्टिमम लेवल कितना हो. ऑप्टिमम मींस व्हिच आई नीड एवरी टाइम विद मी, ताकि मेरी प्रोडक्शन भी कभी ना रुके. रॉ मटेरियल का अगर इन्वेंट्री है, फिनिश गुड्स का है, तो मैं कस्टमर को कभी ना बोलूं. सो दिस यू हैव टू डिसाइड. सामान की कभी शॉर्टेज नहीं होनी चाहिए, मतलब मिनिमम इतना अपने पास जरूर रखिए कि कल को सामान आने में थोड़ी देरी भी हो जाए तो हमारे पास प्रोडक्शन रुके ना, हमारे पास उतने दिनों की प्रोडक्शन के लिए रॉ मटेरियल होना चाहिए. और मैक्सिमम मीन्स जरूरत से ज्यादा नहीं लेना सामान. क्यों? क्योंकि अगर कोई फैशन चेंज हो गया, ट्रेंड चेंज हो गया, तो पड़ा पड़ा सामान आपका ऑब्सोलीट हो जाएगा, आपको वो रिस्क बेयर करना पड़ेगा. So this you need to avoid. मतलब minimum and maximum दोनों ही आपको avoid करने हैं. In between you have to create a balance, and that creation of balance we always call optimum stock. हमेशा अपने पास optimum stock रखिए. ठीक है, optimum stock वो है जो minimum और maximum दोनों के बीच का होगा, जो कभी भी आपकी shortage नहीं होने देगा, कभी भी जरूरत से ज्यादा नहीं होगा. Right? So this thing you have to keep your mind. अब देखते हैं बुक क्या लिखती है इन्वेंट्री कंट्रोल में. लिंक्ड टू वेयर हाउसिंग डिसीजन. आप वेयर हाउसिंग मतलब आपके पास अपना गोडाउन है तो बेइंतहा स्टॉक आप रख सकते हैं. अगर रेंट पे लिया है तो जगह की प्रॉब्लम है, स्पेस की प्रॉब्लम है, तो आपको उसके हिसाब से रखना है सामान जितना आपको चाहिए.
a very important decision in respect of inventories, deciding about the levels. मैंने करवा दिया आपको levels. ये देखो उसने भी लिखा levels of inventory. Higher the level of inventory, higher will be the level of service to the consumer. Contradiction है. जितना आप ज्यादा स्टॉक रखेंगे उतना आप कस्टमर को अच्छा सर्व कर सकेंगे, लेकिन मान लो डिमांड ही नहीं है तो सर्व क्या करना है, मतलब ढेरों सामान गोडाउन में पड़ा हुआ है, वो तो ऑब्सोलीट हो गया, वो तो आउट ऑफ डेट हो गया, ठीक है, बट कॉस्ट भी तो होगी. आप सामान बहुत ज्यादा रख के बैठे हैं, मीन्स कस्टमर को आप कभी ना नहीं करना चाहते, बट यू हैव टू बेयर दैट कॉस्ट ऑफ कैरिंग इन द फॉर्म ऑफ रेंट. सो इन्वेंट्री विल ऑल्सो बी हाई बिकॉज lot of capital would be tied up in the stock. Thus, the balance is to be maintained in respect of cost and customer service. Means, मैं customer को भी service provide कर सकूँ और cost भी मेरी control में. With advancement in computers and IT, the need for keeping higher inventory is reducing. क्योंकि आजकल online order place होता है और बहुत जल्दी सामान की replenishment हो जाती है. जी, ये आपने order place किया, within a day or two days you will be getting the material. So, need not to store the maximum stock. Need not to store the more store. बिकॉज इमीडिएटली आपको सामान की रिकवरी हो जाती है, सामान रिप्लेनिश हो जाता है, ठीक है. तो इसको बोलते हैं JIT, दैट इज जस्ट इन टाइम. जस्ट इन टाइम मीन्स जब सामान की जरूरत है तभी आप मंगवाइए. इज बिकमिंग पॉपुलर इन एन इंक्रीजिंग नंबर ऑफ कंपनीज. वो ज्यादा स्टोर करके रखती ही नहीं है सामान. सो डिसीजन रिगार्डिंग द लेवल ऑफ इन्वेंट्री इन्वॉल्व्स प्रेडिक्शन अबाउट द डिमांड. कैसे पता चले कि मैं कितना सामान रखूं? उसके लिए आपको एस्टीमेट लगाने पड़ेंगे, पिछले सालों में मेरी डिमांड कितनी थी और आने वाले टाइम में मेरी डिमांड कितनी हो सकती है. अ करेक्ट एस्टीमेट ऑफ डिमांड हेल्प्स टू होल्ड इन्वेंटरी एंड द कॉस्ट लेवल डाउन टू द मिनिमम. बट प्रेडिक्शंस आर नेवर बीइंग 100% एक्यूरेट. कहता आप प्रेडिक्शन लगा रहे हैं, अगर वो सही साबित होती है तो आपकी कॉस्ट भी कंट्रोल में रहेगी, आप ज्यादा सामान भी होल्ड नहीं करोगे. दिस नॉट ओनली हेल्प्स द फर्म इन टर्म्स ऑफ कैश फ्लो. आपका कैश ब्लॉक नहीं होगा, आपकी कैपिटल ब्लॉक नहीं होगी. So major factors determining the inventory levels include firm's policies regarding the level of customer service to be offered. Aap customer ko service kaisi provide karte ho? Higher level of service, greater level will be ye question he can make. Theek hai? If the company decided to provide the higher level of service, then how much the stock it will keep? It will keep high level of stock. Degree of accuracy of the sale forecast. Agar aap sale ko pehle se predict kar lo to aapko jyada saman rakhne ki zarurat nahi hai. ठीक है, मींस अगर आपकी प्रेडिक्शन एक्यूरेट साबित होती है, द नीड फॉर कीपिंग वेरी हाई लेवल कैन बी मिनिमाइज. मैंने भी ये बोला ना, रिवर्स रिलेशन है. इफ योर एस्टिमेट्स ऑन प्रेडिक्शन प्रूव्स करेक्ट और एक्यूरेट, देन नीड नॉट टू स्टोर मोर स्टॉक. रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, दैट इज अवेलेबिलिटी ऑफ द सिस्टम टू ट्रांसमिट द इन्वेंट्री नीड्स बैक टू द फैक्ट्री एंड गेट्स द प्रोडक्ट इन द मार्केट. कितनी जल्दी आपका डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कितना एफिशिएंट है कि जब आपको सामान चाहिए तभी मार्केट में अवेलेबल होता है और आपको मिल जाता है. इन केस टाइम रिक्वायर्ड टू रिस्पॉन्ड टू द एडिशनल डिमांड इज हाई. मीन सामान को आते आते 15-20 दिन लग जाते हैं, तो कम से कम 15-20 दिन और महीने का सामान तो आप स्टोर में रखोगे, तो आपको पाइल अप करके रखना पड़ेगा स्टॉक. क्योंकि आते आते अगर ज्यादा टाइम लग जाता है तो उस केस में आपको अपनी प्रोडक्शन तो हैम्पर नहीं होने देनी, आपने अपनी प्रोडक्शन तो बंद नहीं करनी उन दिनों के लिए. सो दैट्स व्हाई यू विल बी कीपिंग हाई स्टॉक इन योर गोडाउन. कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री विच इंक्लूड्स होल्डिंग कॉस्ट एज द कॉस्ट ऑफ वेयर हाउसिंग, ठीक है, रेंट उसका, टाइड अप कैपिटल, कैपिटल ब्लॉक करना मीन्स अननेसेसरली कैपिटल को ब्लॉक नहीं करना. यही कैपिटल क्योंकि आपने लोन की फॉर्म में ली हुई है और उस लोन के ऊपर आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा. So this thing you have to keep in your mind. Can you afford to block this capital? Can you afford to pay the high rent? So itna agar rent aap nahi pay kar paate to jyada godown hire nahi karo. So this thing also you have to keep in your mind. So these were the factors affecting the what we were doing. We were doing components. Factors already we have discussed components of physical distribution. This was the end of the topic, right? Promotion we will start from tomorrow. Now I'm coming to your screen. आपकी तरफ से कोई डाउट कोई क्वेरी है तो यू कैन आस्क. एनी डाउट टू एनी वन यू कैन आस्क. यस, एनी कंफ्यूजन, एनी डाउट टू एनी वन यू आर फ्री टू आस्क. पूछना है किसी को कुछ? यस स्टूडेंट्स, डू यू वॉन्ट टू आस्क एनीथिंग? पायल बराड़ा, पायल अनम्यूट करो. पायल, आई एम कॉम्प्रोमाइजिंग टू यू पीपल टू मैक्सिमम एक्सटेंट. आई नेवर आस्क यू टू स्विच ऑन द वीडियोस, अदरवाइज यू आर सपोज टू. ठीक है?
ठीक है, सो आई एम जस्ट मेंटेनिंग योर प्राइवेसी, वेयर एवर यू आर सिटिंग, हाउ यू आर सिटिंग, आई एम मेंटेनिंग इट, बट यू आर डिसरिस्पेक्टिंग एवरी टाइम मी बिकॉज यू आर नेवर रिस्पॉन्डिंग. वेन एवर आई आस्क योर नेम, आई कॉल यू, यू नेवर रिस्पॉन्ड. दिस इज नॉट फेयर. कुछ गिने चुने बच्चे हैं जो मेरी बात सुनते हैं, अदरवाइज यू ऑल जस्ट कीप मम, विच इज नॉट करेक्ट, विच इज नॉट राइट ऑन योर पार्ट स्टूडेंट्स. अमरप्रीत कौर, तो फाइल फिर आपको ये अटेंडेंस लगनी नहीं चाहिए, आपको रिमूव कर देना चाहिए. अमरप्रीत कौर. यस मैम. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग मैम. अमरप्रीत, आप डिफाइन कर सकते हैं फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, डिफाइन फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन. यस अमरप्रीत, डिफाइन फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन इन योर ओन टर्म्स, व्हाट यू अंडरस्टूड. आई जस्ट फिनिश्ड द टॉपिक, आई वाउंड इट अप, मैंने आज खत्म कर दिया टॉपिक. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन? अमरप्रीत, आई एम वेटिंग. दिव्या लीन, आप करो अनम्यूट. अमरप्रीत, आपको बोलना है, आप अनम्यूट ही रहोगे अभी. दिव्या लीन, आप बोलिए, अनम्यूट करिए. शी लेफ्ट. वाओ. दिव्या, हाँ बोलो बोलो. गुड गुड बोलो. Ma'am, it is the process of making products available for use of customers. Very, very, very. It is a process of making the products available to the consumer, or it is a process of transferring the goods from production center to consumption center. Very right. So this was the answer. Simple answer है. बाकी exact definition आपको learn करनी है book में से. Kartik, unmute करो. Kartik, unmute yourself. हाँ जी कार्तिक. कार्तिक आपने अनम्यूट करना है. यस स्टूडेंट्स. उदित गांधी, आप करो अनम्यूट. सो ऑल ऑफ यू आर स्लीपिंग, टीचर की बात ही नहीं सुनते हो आप. उदित, आप करो अनम्यूट. वेयर आर यू पीपल? सो नो वॉलंटियर इज देयर, नोबडी इज रेजिंग हैंड कि मैम हमसे सुन लो ना. आकृति, आप करो अनम्यूट. आकृति अनम्यूट करो. गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग. सो आई डिस्कस्ड एट द लास्ट कॉम्पोनेंट्स ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, राइट? सो अंडर कॉम्पोनेंट्स ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन आई एक्सप्लेन वेयर हाउसिंग. वट इज द मीनिंग ऑफ वेयर हाउसिंग? ओनली फोर कॉम्पोनेंट्स आर देयर, माइंड इट. Storing the products before. हाँ, storing the goods. आगे बोलो. Before transporting them to further retailers. Okay, before transporting them. Why there is a need to store the goods? Why there is a need to warehouse the goods? एक कारण उसने लिखा था. What was that? To save time and. Okay, to save time नहीं है. Because there is always a time gap between production and demand. जब हम सामान बनाते हैं और कब उसकी डिमांड होती है, देयर इज ऑलवेज अ गैप. मैंने अभी एग्जांपल दी, वूलन क्लॉथ समर में भी बनते रहेंगे लेकिन डिमांड उसकी विंटर में ही होनी है. तो जब तक विंटर में डिमांड शुरू नहीं होती, आप सामान बना के रख रहे हो, उसके लिए आपको वेयर हाउसिंग की जरूरत है. सो वेयर हाउसिंग इज असेंशियल. देखो लिखा हुआ है, मैंने अंडरलाइन करने को भी बोला था. सी वेयर हाउसिंग, वेयर इट इज. द बेसिक पर्पस ऑफ वेयर हाउसिंग एक्टिविटीज टू अरेंज प्लेसमेंट ऑफ गुड्स एंड प्रोवाइड द फैसिलिटीज टू स्टोर देम. The need for warehousing arises because there may be a difference between the time a product is produced and the time it is required for consumption. Kab saman bana aur kab uski zarurat hai? Theek hai, there is always a gap between these two activities. To jab tak saman ki demand nahi aati, tab tak aapko use sambhal ke rakhna hai, aapko use preserve karke rakhna hai. For that purpose we need what? Warehousing. Right? So this should be your answer. Bache, jitna main karwati hu ek din mein, utna zarur padha karo, then only you will be able to retain. क्योंकि एनसीईआरटी आमतौर पे बच्चों को कंप्लेंट रहती है कि टफ है, बट वंस यू विल रीड, यू विल एबल टू गेट ओनली हाफ. ठीक है, हो सकता है 25% ही समझ आए. ट्वाइस एंड थ्राइस रीडिंग पे आपको गेन होना शुरू होगा. सो मेक दिस हैबिट कि आपने 3-4 पेजेस जितने टीचर ने करवाए हैं उतने जरूर पढ़िए. दैट विल हेल्प यू अलॉट. और एनसीईआरटी वी हैव टू रीड एट एनी कॉस्ट, क्योंकि एनसीईआरटी में से ही पेपर सेटिंग होनी है. इसका तो कोई और ऑप्शन ही नहीं है. आई नेवर रिकमेंड एनी अदर बुक. That is for your own easiness and your own convenience that you buy the private author books. Otherwise, NCERT ka koi substitute hi nahi.
I always prefer to read the contents from NCERT. पहले मेरी अपनी explanation, फिर मैं book में से lines underline करवाती हूँ, so that you can get it. ठीक है, we have left only with one component of our marketing mix and few functions of marketing, and then the role of marketing. ये हमारे थोड़े से topic रहते हैं. Within 3 or 4 days, we will just be winding up. And on Saturday, you have to appear for your business studies test. Tomorrow, I will tell you the topic. मैंने बताया business environment का होना है. बिजनेस एनवायरनमेंट का ही टेस्ट होगा. मार्केटिंग का हाफ ऑफ करके लेंगे या 3 पार्ट्स में लेंगे, बिकॉज चैप्टर इज क्वाइट लेंथी, राइट? सो दैट इज एनफ फ्रॉम माई साइड. रेस्ट ऑफ द थिंग्स वी विल डिस्कस टुमारो, वी विल कंटिन्यू टुमारो.